हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं मिंदा इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल की ओर से। तो आज की जो वीडियो है वो स्टूडियो मेकर का हमारे पास आया हुआ है। USB 80FM मॉडल नंबर है इसका। स्टूडियो मेकर का 80 वाट का एम्पलीफायर है। जो यूनिट स्पीकर नहीं होते, जो हॉर्न स्पीकर होते हैं, उनको चलाने के लिए जो परफेक्ट स्पीकर है, परफेक्ट एम्पलीफायर है 80 वाट का। तो यूनिट को चलाने के लिए कम से कम 80 वाट, 100 वाट और 150 वाट तक के एम्पलीफायर बेस्ट रहते हैं। क्योंकि अगर आप बड़ा एम्पलीफायर लगाते हो तो आपकी यूनिट बार बार ख़राब होती है। तो इसमें कुछ प्रॉब्लम है, देखते हैं चला के इसको क्या प्रॉब्लम है। तो कस्टमर ने बोला भी इसकी आवाज़ साफ नहीं आ रही। तो अभी मैंने ऑक्स पे कनेक्ट कर लिया, तो अभी करते हैं इसको ऑन। तो अभी हमने इसको ऑन कर लिया है और इसकी ऑक्स की वॉल्यूम उठाते हैं। तो ये आप देख सकते हैं इसकी आवाज़ बिल्कुल साफ नहीं आ रही और खर्च खर्च की आवाज़ आ रही है। तो मेरे को वॉल्यूम टून के ऊपर भी शक है। ये वाली जो माइक की वॉल्यूम टून है, माइक 1, माइक 2, माइक 3 और माइक 4 की, और बेस ट्रेबल और वॉल्यूम जो मास्टर की वॉल्यूम है, सभी को हम चेक करते हैं। पहले इसको ओपन करते हैं, देखते हैं इसमें और क्या क्या फॉल्ट मिलता है। आवाज़ तो इसकी बिल्कुल भी क्लियर नहीं आ रही, आवाज़ में तो दिक्कत लग रही है मेरे को। तो दोस्तों अभी हमने इसको ओपन कर लिया है। तो मल्टीमीटर को हमने रेजिस्टेंस मोड पे कर लिया है। तो ये जो इसकी प्रॉब्लम होती है, ये ज़्यादा तौर पे इसके ड्राइवर बोर्ड से ही आती है। तो अभी आप देख सकते हो इसमें दो प्रीसेट लगे हुए हैं, एक ये वाला और एक ये वाला प्रीसेट लगा हुआ है। तो इन दोनों की हम वैल्यू चेक करते हैं। तो आप मल्टीमीटर की स्क्रीन पे ध्यान देना। ये 470 ओम का प्रीसेट है और इसकी वैल्यू देखना आप 4.2 मेगाहर्ट्ज। तो इसकी मेगाहर्ट्ज में फ्रीक्वेंसी आ रही है, क्योंकि ये प्रीसेट बहुत ज़्यादा इन मदरबोर्ड के ख़राब होते हैं। इन एम्पलीफायर में यही ज़्यादा दिक्कत आती है, कार्बन आने की वजह से, धूल मिट्टी की वजह से। तो इसकी भी आप देखना, जो 10K का प्रीसेट है, इसको जीरो दोबारा लगाते हैं मल्टीमीटर प्रो। ये 50 ओम बता रहा है, जबकि जो 10K का प्रीसेट है। तो इसकी भी वैल्यू ख़राब है। इसकी भी जो दोनों हम चेंज करते हैं, चेंज करने के बाद हमको चला के पता चलेगा भी इसकी वॉल्यूम टून में किस में दिक्कत है। ये जो हिल रही है वॉल्यूम टून, क्या पता है इसके नट खराब हुए हों या कुछ भी हुआ हो। देखते हैं इसको खोल के क्या दिक्कत है। तो ये 3770 ट्रांजिस्टर में नहीं है, मेटल वाले में, जो 5200 ट्रांजिस्टर में बनाया गया एम्पलीफायर है। ये आप देख सकते हैं 5200 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं इसके अंदर। बहुत बढ़िया क्वालिटी में बना हुआ है। स्टूडियो मेकर कंपनी है, ये आप देख सकते हैं, स्टूडियो मेकर। और इसका जो मॉडल नंबर है USB 80FM। बाकी करते हैं इसको खोल के रिपेयर। और इसका जो ब्लूटूथ वाला कार्ड है ये भी नहीं चल रहा है, इसकी डिस्प्ले में लाइट नहीं आ रही। देखते हैं अभी कार्ड में प्रॉब्लम है या किस में प्रॉब्लम है। तो इसको भी करते हैं रिपेयर, देखते हैं। तो दोस्तों अभी हमने इसको रिपेयरिंग कर लिया है। इसके के सभी वॉल्यूम टून हमने नए डाल दिए हैं। जो पहले हिल रहे थे और नॉइस कर रहे थे, वो सभी के सभी हमने नए डाल दिए हैं। तो आप देख सकते हैं इसकी हमने जो पावर कोड है वो भी नई डाल दी है, और इसको मैंने ऑक्स मोड पे कनेक्ट कर दिया है। तो अभी चेक करते हैं। ये देखो, आप पुराने निकाले हुए इसके सभी वॉल्यूम टून है। तो ये दो प्रीसेट थे जो इसके ड्राइवर बोर्ड में लगे हुए, दोनों के दोनों हमने नए डाल दिए। ये आप देख भी सकते हो। तो ये दोनों चेंज कर दिए। अभी करते हैं इसको ऑन चेकिंग के लिए। तो ये अभी ऑन हो गया है। तो अभी हमने इसको ऑक्स मोड पे किया हुआ है, तो ऑक्स पे सिलेक्ट कर लेते हैं। उठाते हैं इसकी वॉल्यूम। पहले इसकी जो बेस है वो हमने सेंटर से कम रख ली है, और ट्रेबल को हमने फुल से थोड़ा सा कम रखा है। और इसकी जो ऑक्स की वॉल्यूम है, ऑक्स मोड पे हमने सेलेक्ट किया हुआ, इसको फुल से थोड़ा सा कम रखते हैं। और इधर से मास्टर उठाते हैं इसका। तो ये हमारा बिल्कुल ऑक्स मोड पे बढ़िया चल रहा है। तो अभी हम इसको क्या करते हैं, माइक टेस्टिंग करते हैं। माइक टेस्टिंग के लिए हमें तो क्या करना पड़ेगा, जो इसकी मास्टर वॉल्यूम है उसको हम रख लेते हैं फुल से थोड़ा सा कम, फुल से थोड़ा सा कम करते हैं। तो अभी माइक बंद में लगाते हैं। तो माइक की वॉल्यूम भी हमारी बिल्कुल परफेक्ट आ रही है। कम करने पे हमारा म्यूट हो जा रहा है, और बढ़ाते हैं तो वॉल्यूम आती है। तो ये माइक 1 भी हमारा ओके हो गया। तो माइक 2 भी हम चेक करते हैं ऐसे ही।
तो माइक 2 भी हमारा परफेक्ट हो गया है। ऐसे माइक 3 में करते हैं। तो माइक 3 भी हमारा परफेक्ट है। और ऐसे ही हम टेस्ट करते हैं माइक 4 को। इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सिलेक्टर स्विच को जो माइक की तरफ करना पड़ेगा। तो ये माइक 4 पे भी हमारा परफेक्ट है, क्योंकि वॉल्यूम पहले से ज़्यादा खोल रखी थी। ऑक्स की वजह से माइक के सिलेक्टर पे करने पे अचानक आवाज़ ज़्यादा बढ़ गई। ये आप देख सकते हैं। सिलेक्टर स्विच से काम होता है। अगर पीछे से आपने ऑक्स कनेक्ट की है तो आपको सेंटर में करना पड़ेगा ऑक्स पे। अगर आप यहाँ से पेन ड्राइव ऑन करते हो, ये वाला कार्ड भी हमने इसको ओके कर दिया है, आप देख सकते हो। तो जैसे हम इसको करेंगे इधर, तो USB पे चलाना हो तो MP3 पे करना पड़ेगा। अगर आप ऑक्स पे करते हो तो ऑक्स पे करना पड़ेगा सेलेक्टर स्विच को सेंटर में। और माइक चलाना है तो माइक पे करना पड़ेगा। तो ये बेस ट्रेबल भी इसकी ओके, हमने सभी टून चेंज कर दिए हैं। और सेंटर से इसका मदरबोर्ड से जो इसका ड्राइवर बोर्ड होता है उसके प्रीसेट भी हमने चेंज कर दिए। और इसकी जो ड्राई वोल्ट होती है मॉसफेट की, वो हमने ओके कर दी है चेक करके, जितनी रखनी होती है 0.4 से 0.5 के बीच में, तो हमने सेट कर दिया, ओके कर दिया। तो ये हमारा ये सक्सेसफुली अभी रिपेयर हो चुका है। तो इसकी जो हमने पावर कोड भी अभी नई डाल दी, फ्यूज भी इसका ओके कर दिया, जितने एम्पेयर का चाहिए 5 एम्पेयर का उतना ही लगाया है। तो आप भी अगर हमसे कोई अपना होम अप्लाइंसेस हो या डीजे का कोई स्मार्ट रिपेयरिंग करवाना चाहते हो तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमने अपना एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, तो आप उधर से हमें संपर्क कर सकते हैं। आपको जो हमारी वीडियो कैसी लगी, आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। थैंक यू।